हेलो फ्रेंड, स्वागत है मेरे किचन में होम किचन विद अंजलि। आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ, चलिए दिखाते हैं। अगर आप YouTube चैनल में अगर देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर फेसबुक पेज में देख रहे हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड फॉलो जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।